रेलवे की तरफ से ट्रेन टिकट बुकिंग पर दिया जा रहा है कैशबैक 6 महीनों के लिए 14 जनवरी से लेकर 14 जुलाई तक। अगर आप रेल वन का इस्तेमाल करके टिकट बुक करते हैं तो हर 100 रुपए में 3 रुपए यानी कि 3% का कैशबैक आपको मिलने वाला है। फिर कुछ अमाउंट जब कलेक्ट हो जाए तो उस अमाउंट का इस्तेमाल करके आप दूसरा ट्रेन टिकट बुक कर सकते हो। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, यूपीआई, आप कहीं से भी पेमेंट करो आपको कैशबैक 3% मिलने वाला है। इसके पीछे का मकसद है रेल वन में लोगों को लाना, क्योंकि रेलवे ये चाहती है कि रेल वन एक ऐसा एप्लीकेशन होगा जिसके अंदर सारे काम होने वाले हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे इकट्ठा किया जा रहा है। यूटीएस एप्लीकेशन जो है बंद होने वाला है, शायद आने वाले दिनों में रेल कनेक्ट भी बंद हो सकता है। इसी तरह की और जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।